नमस्कार, 24 आवर्स टुडे न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विपुल पांडे। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर पे। आवारा कुत्तों पर नगरपालिका ने कसी नकेल। आवारा कुत्तों की होगी नसबंदी। 5 दिनों तक चिकित्सकों की देखरेख में रहेंगे कुत्ते। रेवाड़ी शहरवासियों को राहत देने वाली खबर। लंबी मशक्कत के बाद ही सही, आखिरकार शहर की गलियों में आतंक का पर्याप्त बन चुके हैं। आवारा कुत्तों की नसबंदी करने के लिए नगर पालिका रेवाड़ी ने टेंडर छोड़ दिया गया है। लंबे समय से शहर में आवारा कुत्तों ने आतंक मचा रखा था। इस आतंक पर नकेल कसने के लिए नगर पालिका ने एजेंसी को टेंडर दिया था। एजेंसी ने टेंडर लेते ही अपना काम शुरू कर दिया। लंबे समय से शहर के लोग आवारा कुत्तों के आतंक पर नकेल कसने के लिए जिला प्रशासन व नगर पालिका अधिकारियों के पास जाकर गुहार लगा रहे थे, जिस पर अब सुनवाई हुई है। तादाद हो रही थी, लोगों की बड़ी शिकायत आ रही थी, तो नगर परिषद काफी टाइम से हमने दूसरी बार इसको टेंडर किया। टेंडर को प्रोसेस करके अब हमने एक कंपनी को दिया है, वो इनको स्टरलाइजेशन करेगी। पहले कुत्तों को जहाँ से पकड़ेगी वहीं पकड़ के फिर वो अपने स्थान पर ले जाएगी, एक दिन रखेगी, उसके स्टरलाइजेशन करके और उसके बाद उसको वापस जहाँ से पकड़ा था वहीं पे उसको छोड़ा जाए, कि जिससे कि इनको काटने की शक्ति जो है ना कम हो और लोगों को। हर वार्डों में ये आवारा कुत्ते पकड़ने? हाँ, पूरे शहर के अंदर। रेवाड़ी से 24 आवर्स टुडे न्यूज के लिए राजकुमार की रिपोर्ट।